मुझे मिर्ची खाकर हिक्कप लाना है। बहुत तीखी है। मैं मिर्ची ज़्यादा नहीं खा पाती। मैंने इतनी मिर्ची खा ली। प्लीज वेट कर रही हूँ कब आएगा हिक्कप। और मिर्ची नहीं खा पाऊंगी। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी नैना एंड आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी यहाँ बहुत अच्छी हूँ। तो गाइज मैं इतने दिनों से वीडियो नहीं ला पा रही थी, इसके लिए आई एम सो सॉरी। पर आज मैं आप लोगों के लिए चैलेंजिंग व्लॉग लेके आई हूँ और आप लोगों को दिख ही रहा होगा कि ये कौन सा चैलेंज होने वाला है। थोड़ा थोड़ा हिंट आप लोगों को मिल गया होगा। तो गाइज मैं बता देती हूँ, आज मैं हिक्कप चैलेंज करने वाली हूँ, जो कि मुझे मिर्ची खाकर हिक्कप लाना है। आई डोंट नो मुझे आएगी कि नहीं, फिर देखते हैं क्या होता है। पानी नहीं पीऊँगी, बिल्कुल नहीं पीऊँगी पानी। तो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं बोल देती हूँ आप सभी को कि अगर आप लोग मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक से एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को और प्रेस द बेल आइकन बटन। ओके, तो लेट्स बिगिन द चैलेंज। हम लोग चैलेंज को अब स्टार्ट करते हैं। देखती हूँ कितनी मिर्ची खा पाती हूँ और सच में हिक्कप आती है कि नहीं। सो गाइस हम लोग चैलेंज स्टार्ट कर रहे हैं। अरे यार गिर क्यों रहा है। इतनी मोटी मोटी मिर्ची है गाइस, देख सकते हैं। सारी ताजी ताजी मोटी मोटी मिर्चियाँ देख लीजिए। रेड मिर्ची, ग्रीन मिर्ची। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं इस चैलेंज को। खाऊं कि नहीं खाऊं, बस मिर्ची तीखी ना हो, बाकी सब चलेगा। देखिए मैं एक बाइट ले रही हूँ। हाय, तो मिर्ची काफ़ी तीखी है पर उतना तीखी नहीं है, खा सकते हैं। देखते हैं, ट्राई करते हैं। ये दूसरा बाइट, तीसरा बाइट। ये तीखा है। जली ना, तेरी भी जली ना। शुरुआत वाला खाया ना, नहीं लगा, एकदम नहीं लगा, एकदम नहीं। मेरा जीभ तीखा। किस तरह से खा रहे यार। छोटे छोटे बाइटों से काम नहीं चलने वाला है ना, ऐसा में तो एक भी खत्म नहीं होगा। अरे यार मैं मिर्ची ज्यादा नहीं खा पाती। बस हवा निकल गई। क्या हो रहा है मेरे साथ। मुझे गर्मी लग रहा, बहुत गर्मी लग रहा है। इतने समय मेरा हालत खराब। वंटी कैसे खाई थी यार, एक ही खाने से हिचकी आ गया था उनको। बैठ जाती हूँ। मैं तो आंखें नहीं खुल रही, नजर नहीं हट रही।
मेरी एक में ही हालत खराब, एक मिर्ची में ही। थोड़ा सा कन्वर्सेशन कर लेते हैं ताकि मुझे थोड़ा सा रिलैक्स फील हो। तो गाइज, आप लोग मुझसे पूछ रहे थे ना कि बोल भी नहीं पा रही हूँ, बहुत तीखी है, शायद ताजी मिर्ची है क्या नहीं, इसलिए बहुत तीखी है, बहुत तीखी मिर्ची है, सच में बता रही हूँ। तो गाइस, आप लोग पूछ रहे थे मैं कहाँ से रहती हूँ, मैं कहाँ से बिलोंग करती हूँ, तो मैं बता देती हूँ कि मेरा घर रांची झारखंड में है। मैं रांची झारखंड से बिलोंग करती हूँ और मैं क्या करती हूँ, कौन से कॉलेज आती हूँ, ये सब मैं नेक्स्ट ब्लॉग पर बता दूँगी। क्वेश्चन आंसर वाला एक ब्लॉग हो जाएगा तब। अरे यार, वैसा नहीं हो रहा, रुक जाओ। कान से धुआं निकल गया, गर्मी लग गई, देख सकते हैं आप लोग। खाना ही पड़ेगा। मेरे से क्यों नहीं हो रहा है? इतना सही है, खा लेते ना, खा लो, खा सकती है तुम। You can see, मैंने इतनी मिर्ची खा ली। हिक्कप आ जाए अब। प्लीज वेट कर रही हूँ, कब आएगा हिक्कप। दोस्तों देख लो, अगर हिक्कप नहीं आया ना तो मुझे माफ़ करना और मेरे वीडियो को ऐसे देख कर मत भागना। मैं बहुत मिर्ची खाने की कोशिश कर रही हूँ, सच में। आई होप हिक्कप आ जाए इतने समय। मैं दूसरा नहीं खा सकती हूँ, इतना कैपेसिटी और स्टेमिना नहीं है मेरे में। ये पागल हो गई है, ये पागल हो गई है, मेरी इसकी चैलेंज बना रही है। हो गया तुम सच्ची में। दूसरी मिर्ची स्टार्ट करती हूँ, इससे नहीं हुआ। देख सकते हैं, 1 डन। इसको रख देती हूँ। दूसरी मिर्ची। तो गाइस, आप तो देख सकते हैं मैं पूरा हालत ख़राब हो गया मेरा, बोलने तक कभी नहीं है मेरे पास कैपेसिटी। हिचकी क्यों नहीं आ रहा यार, आ जाए बस। 2 मिर्ची ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। पानी पीने से हिचकी नहीं आता, समझे? मेरा भाई बोल रहा है हमको पानी पियो, हिचकी आ जाएगा। तो ज़बरदस्ती हिचकी नहीं ना ला सकती हूँ, मुझे वैसे भी बहुत कम हिक्कप आते हैं। पसीना से तो लथपथ हो गई, पर हिचकी नहीं आ रही है। ये हिक्कप बहुत बेईमान है मेरे लिए, तो चबा डालूंगी। देख लो ना, खाना जैसा खा रही हूँ।
2 से ज़्यादा कैपेसिटी और नहीं है मेरे पास। बाप रे बाप रे, ये तो ज़्यादा तीखी लग गई यार, इसका 20 तीखा है। कंपेयर टू दिस मिर्ची, ये मिर्ची काफ़ी तीखी है, इसको मैं ख़त्म कर नहीं पा रही हूँ। तीसरा कैसे होगा, नहीं हो पाएगा मेरे से। गाइस मैं हाथ जोड़ रही हूँ और हार मान रही हूँ, मैं 2 से ज़्यादा नहीं ऐड कर सकती हूँ। मैं तीसरा सोच रही थी खा पाऊँगी, पर मेरा में इतना कैपेसिटी नहीं है। मैं पानी पूरी भी 2 से ज़्यादा नहीं खा पाती हूँ, पर मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था 2 मिर्च खाना। आंटी का पता नहीं एक ही मिर्च में कैसे हिकअप आ गया, मुझे ये पता नहीं चला। मैं पानी तो नहीं पीना था गाइस, पर सॉरी, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। आप देख सकते हैं मेरी हालत ख़राब हो गई है, बहुत ज़्यादा पसीना से लथपथ हो गई हूँ। मैं इतनी मिर्ची नहीं खा सकती। आई एम सॉरी, आई एम सॉरी गाइस, आई एम सॉरी। हाँ मैं पानी पी रही हूँ, सॉरी। मैंने 2 मिर्च खा गई, यकीन नहीं हो रहा कि मैंने 2 खा ली, तब भी मैं नहीं खाई थी यार। अगर आप लोगों को वीडियो मेरा अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक से एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट चैलेंज ब्लॉग पर। आप लोगों को तब तक के लिए शुक्रिया मेरे वीडियो देखने के लिए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पर। टाटा।